अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ये देखें माशाल्लाह स्पेनिश डिज़ाइन एक घर की हमने फिनिशिंग की है आज। तो मैंने कहा अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर करता हूँ। तो ये देखें माशाल्लाह कितना प्यारा घर है। तो विज़िट करवाता हूँ आपको। जो मेरे चैनल पर नए हैं भाई, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें ताकि मज़ीद प्लम्बिंग के हवाले से हेल्पफुल वीडियोज़ मेरे भाइयों को बर वक्त मिलती रहें। चलें आपको विज़िट करवाता हूँ मकान। तो ये इधर गार्डन हो गया इनका, क्या हो गया, तो ये गराज हो गया। तो गराज के साथ ही ये टीवी लॉन है। तो गराज आपको दिखाता हूँ। ये देखिए माशाल्लाह, ये बाहर से नहीं माशाल्लाह अंदर से भी बहुत खूबसूरत तैयार हुआ है मकान। घर माशाल्लाह बहुत अच्छा, सारा स्पेनिश डिज़ाइन में तैयार किया गया है। तो ये इसका गेस्ट रूम आ गया है माशाल्लाह। गेस्ट रूम भी कितना प्यारा है। तो ये देखें गेस्ट रूम का वॉशरूम आ गया। तो ये देखें वॉशरूम वैनिटी भी हैंडमेड है। ये लाहौर से टीम आई थी, वो बना गए हैं भाई। तो ये हैंडमेड मटेरियल है, उसके उन्होंने काट के बनाया है। अच्छा मटेरियल है। वो जो बनी बनाई बाज़ार से वैनिटी आती है उससे तो काफ़ी अच्छा मटेरियल है। तो वैसे भी वज़नी है। तो वो जो बनी बनाई वैनिटीज़ आती हैं वो तो बिल्कुल ही मतलब फ़र्क सी होती हैं, उनका मटेरियल अच्छा नहीं होता। तो ये मास्टर के शावर सेट्स हैं। तो माशाल्लाह अच्छे हैं, ये भी काफ़ी क्रोम में है। तो इनके शावर चेक करें। तो लीवर में है। ये लीवर के सेट्स के साथ प्रेशर पीछे अच्छा होना चाहिए। तो ये कंसील्ड को मॉडल लगाए हुए हैं ब्राइट के। तो इनकी मशीनें जो हैं वो नोवा की हैं। तो सही वर्क कर रही हैं। ये काफ़ी देर से बंद पड़े थे। तो ये देखें बीच में निशान पड़े हुए हैं। ये भी भाई इंग्लैंड अमेरिका होते हैं। तो ये कभी कभार आते हैं इधर। तो जब आते हैं फिर इधर घर में रहते हैं। तो पहले 2 बार आए थे तो मकान बनवा लिया था। तो इस बार इन्होंने फिनिशिंग करवाई है इसकी। तो अब फिर चले जाएंगे, शायद फिर दोबारा आएंगे तो फिर रहेंगे। तो माशाल्लाह बहुत अच्छा मकान तैयार हुआ है। ये देखें सिंक का शावर कॉक है, ये भी सही है, चाइना का है। अच्छा भी कॉक है। बाकी हमारा चूल्हा आ गया है। अभी गैस का कनेक्शन नहीं है इधर। तो गैस आएगी तो फिर अभी सिलेंडर के साथ अटैच कर लेंगे। तो ये सीढ़ियाँ देख लें। तो सीढ़ियों से पहले ये वॉशरूम कमरे रूम के साथ एक और अटैच्ड है। तो देखें माशाल्लाह सारा वीआईपी काम हुआ है, कोई कसर नहीं छोड़ी भाई ने खर्चा करने में। तो आप भी अगर सेट्स वगैरह, शावर सेट्स वगैरह लगवाना चाहते हैं तो मुझसे मशवरा ले सकते हैं किस रेंज में कौन सा अच्छा मिल सकता है। तो भाई पैसे हैं, पैसे जितने ज़्यादा होंगे उतना ज़्यादा अच्छा शावर सेट्स आ जाएगा। लेकिन तकरीबन 20-22 हज़ार की रेंज में नॉर्मल जो है ना, नॉर्मल नहीं कह सकते, मतलब वो चलने वाला अच्छा सेट आता है। तो बाकी 12-13 हज़ार 15 हज़ार से शुरू हो जाते हैं, लेकिन वो बिल्कुल सही नहीं होते, उनकी रिपेयरिंग का काम बहुत निकलता है। तो जो 20-22 हज़ार की रेंज से शुरू होते हैं, ये मैं आपको 2024 मार्च में ये वीडियो बना रहा हूँ। तो कोई दोबारा बाद में बंदा वीडियो देखे तो भाई कहे कि 20-22 हज़ार में तो अब सेट कोई नहीं आ रहा। तो ये तो तकरीबन 50-60 हज़ार वाला सेट है जो आप देख रहे हैं। ओके हो गया। तो ये देखें शावर कैबिनेट बने हुए हैं, बहुत प्यारा माशाल्लाह काम हुआ है। तो ये ब्लैक में है शावर सेट, ये भी बहुत प्यारा लग रहा है। तो वीडियो अच्छी लगे तो भाई वीडियो को लाइक कर दिया करें यार। अगर किसी बात की समझ ना आए, मैं बार बार हर वीडियो में कहता हूँ कि किसी बात की समझ ना आए कमेंट सेक्शन में लाजमी पूछा करें यार, मुझे अच्छा लगेगा
क्योंकि ये आप लोगों के लिए ही वीडियो है। अगर आप लोगों को अच्छी ना लगे या आप लोगों को किसी बात की समझ ना आए तो भाई कोई फ़ायदा नहीं है मेरा वीडियो बनाने का। ओके हो गया। तो आपको कमेंट सेक्शन में अगर ज़्यादा कोई ज़रूरी बात हो या कोई आपके घर में कोई मसला मसाइल है प्लम्बिंग के हवाले से, तो आप मुझसे मशवरा कर सकते हैं। तो कमेंट सेक्शन में मुझसे मेरा नंबर लेना या मेरी वीडियोस में भी मैंने कहीं पे मेंशन किया हुआ है, तो आप वहाँ से मेरा नंबर ले सकते हैं। तो डायरेक्ट डीएम में मैं आपको इंशाल्लाह गाइड कर दूँगा, कोई मसला नहीं है। बाकी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें। जो नए मेरे भाई देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि भाईजान आपकी मोटिवेशन से ही ये चैनल चल रहा है। तो ये देखें हमने काम भी किया। आपको पता है काम करते वक्त इतना टाइम नहीं होता कि बंदा सारी खुजा ले अपना, लेकिन फिर भी यार मेरा ये शौक़ भी था, मैंने पहले भी वीडियोस में बताया है, ठीक है। तो एक भाई ने मुझे मशवरा दिया कि आप यूट्यूब पे काम करना ही है तो आप अपने हॉबी के जो आपका काम है उसके हवाले से करें, तो लोगों की हेल्प भी हो जाएगी, आपका शौक़ भी पूरा हो जाएगा। तो बाकी आप लोगों का प्यार है यार, बहुत प्यार दिया है। मुझे यकीन नहीं था, मुझे 8 मंथ हो गए हैं तो मुझे नहीं पता था कि इतना प्यार मिलेगा। तो बहुत शुक्रिया आप लोगों का, थैंक यू। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।